Hi everyone, I am Arushi and today we are going to start with pressure changes and volume changes during the cardiac cycle. Cardiac cycle का बेस हमने पिछले वीडियो में पढ़ लिया था जिसका लिंक आपको बायो में मिल जाएगा. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. अब पहले तो हम स्ट्रैटेजी देख लेते हैं. तो सारे पिछले इवेंट्स यहाँ पर हमने नंबरिंग में लिख लिए हैं. तो लास्ट इवेंट कौन सा था? एट्रियल सिस्टोल था. ठीक है. अब फर्स्ट इवेंट कौन सा था? आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. सेकेंड इवेंट कौन सा था? मैक्सिमम इजेक्शन. थर्ड इवेंट वाज रिड्यूस्ड इजेक्शन. ये तीन हो गए कॉन्ट्रैक्शन के. अब ये था प्रोटोडायस्टोल. नेक्स्ट था आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन. फिर था फर्स्ट रैपिड फिलिंग. देन इट वाज स्लो फिलिंग एंड देन लास्ट रैपिड फिलिंग. लास्ट रैपिड फिलिंग को ही हम एट्रियल सिस्टोलिक इवेंट भी बोलेंगे. ठीक है. तो ये सारे इवेंट्स लिख लिए. इन्हीं के बेसिस पे हम इन दोनों चेंजेस को पढ़ेंगे अभी. सो वील स्टार्ट विद एट्रियल प्रेशर चेंज. ठीक है. एट्रियल प्रेशर चेंज से स्टार्ट करते हैं हम. तो सबसे पहले इसका ग्राफ बना लिया है यहाँ पर. अब देखो इसमें 3 होती हैं अपर पीक्स आती हैं 3 और 3 होते हैं इसमें डिप्रेशंस. ठीक है. अब हम इनकी नंबरिंग कर देते हैं. सेमिलिंगम के हिसाब से नंबरिंग कर रही हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए. तो 3 पीक्स हैं A, C और V. ठीक है. अब 3 जो डिप्रेशंस हैं उनका है X, X डैश एंड Y. तो ये 3 पीक्स के रीजंस होंगे कुछ. अब इनके रीजंस पढ़ते हैं हम सबसे पहले. तो सबसे पहले A पीक की बात करेंगे. तो A पीक क्यों आ रही है? एट्रियल सिस्टोल की वजह से एट्रिया में प्रेशर बढ़ेगा. ठीक है. उस वजह से ये फर्स्ट पीक आई. उसके बाद ये C वाली जो पीक है ये क्यों आ रही है? एवी वॉल्व की बल्जिंग की वजह से आ रही है. देखो एवी वॉल्व इस इवेंट में क्लोज हो रहा है. अब ये एवी वॉल्व जैसे ये खुले हुए हैं, अब ये ऐसे करके धीरे से बंद होंगे तो ये नीचे से प्रेशर पड़ने की वजह से ये थोड़ा सा ऊपर एट्रिया की तरफ बल्ज होंगे, फिर वापस नॉर्मल पे आएंगे. ठीक है. तो इस बल्जिंग की वजह से जो एट्रिया है उसका प्रेशर थोड़ा सा बढ़ जाता है. सडनली थोड़ा सा प्रेशर इंक्रीज होता है, इसीलिए ये वाली पीक क्रिएट होती है. ठीक. अब इसका रीज़न समझ में आ गया. उसके बाद हम थर्ड पीक की बात करते हैं. अब यहाँ पर नॉर्मल एट्रियल रिलैक्सेशन चल रहा है. तो अब ये आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन में बन रही है. ये वी वेव बन रही है आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन के टाइम पर. तो अभी क्या है, एवी वॉल्व अभी ओपन नहीं हुआ है. एवी वॉल्व इस पीक के बाद ओपन हो रहे हैं. ठीक है. तो अभी एट्रियल चेम्बर क्लोज्ड है और उसमें वेन्स के थ्रू फिलिंग चल रही है. तो एट्रियल फिलिंग हो रही है जिस वजह से प्रेशर यहाँ का बढ़ रहा है. तीनों वेव्स हो गई. अब हम डिप्रेशंस की बात करते हैं. तो पहला वेव में डिप्रेशन कब आया? एट्रियल सिस्टोल के बाद जब डायस्टोल स्टार्ट हुआ तो प्रेशर ड्रॉप हुआ है, उस वजह से वेव में ये डिप्रेशन क्रिएट हुआ एक्स वाला. ठीक है. अब हम एक्स डैश पे आते हैं. तो यहाँ पर नॉर्मल एट्रिया रिलैक्सेशन मोड पर है. ठीक है. एट्रिया रिलैक्सेशन मोड पे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है. तो जो एट्रियो वेंट्रिकुलर रिंग है वो उसकी मसल्स स्ट्रेच हो रही है नीचे की तरफ, जिसकी वजह से एट्रिया में प्रेशर कम हो रहा है. ठीक है. उसके बाद वी वेव क्रिएट हुई. उसके बाद वाई वेव कैसे क्रिएट होती है? तो एट्रिया अभी ये एवी वॉल्व खुले, अब एट्रिया से नॉर्मली वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है जिसकी वजह से एट्रिया का प्रेशर कम होगा. तो ये हो गया टोटल एट्रियल प्रेशर चेंज. अब आते हैं हम आयोर्टा के प्रेशर चेंज पे. ठीक है. तो ये बना लिया हमने आयोर्टा का प्रेशर वेव. अब हम देखो नॉर्मली 80 होता है. अभी आयोर्टा में ब्लड आना स्टार्ट नहीं हुआ है तो वो 80 है. अब वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया, आयोर्टा में ब्लड आना स्टार्ट हुआ. ठीक है. तो अभी आयोर्टा में जब एसएलवी वॉल्व खुले, अब आयोर्टा में ब्लड आना जब स्टार्ट होगा तो ये जो आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी और आयोर्टा है उनकी वॉल्व पे प्रेशर पड़ेगा, जिसकी वजह से उनका प्रेशर 80 से बढ़कर 120 तक चला जाएगा. ठीक है. मैक्सिमम 120 mmHg तक आयोर्टा का प्रेशर जाता है. तो अब उसमें फिलिंग हुई, ब्लड आना स्टार्ट हुआ आयोर्टा में. अब उसका प्रेशर इंक्रीज होके 120 तक गया. अब धीरे धीरे उसमें ब्लड आना कम हो गया, जिसकी वजह से प्रेशर धीरे धीरे कम होता चला गया. ठीक है. अब एसएलवी वॉल्व्स हो गए यहाँ पर क्लोज. लेकिन उसके बाद भी अभी ब्लड पूरा बॉडी में नहीं गया है. अभी आर्टरी और पल्मोनरी आर्टरी और आयोर्टा में ब्लड बचा हुआ है, बाकी है. इसीलिए वहाँ पर अभी भी प्रेशर बना हुआ है, सर्टेन प्रेशर अभी भी बना हुआ है. ठीक है. अब जब वो पूरा बॉडी में पहुँच जाएगा ब्लड, उसके बाद वापस प्रेशर 80 पर आ जाएगा जब वापस आर्टरी खाली हो जाएगी. अब आपको यहाँ पर एक डिप्रेशन दिखाई दे रहा है जो क्रिएट हुआ है इस वेव में. दिस इज़ ऑल्सो नोन एज इंसिजर. ठीक है. ये सडन ड्रॉप जो यहाँ पे क्रिएट हुआ है इसको हम इंसिजर भी बोलेंगे. अब इसका रीज़न क्या है, क्यों ये डेवलप हुआ यहाँ पर?
तो देखो दिस इज़ ड्यू टू दी सडन क्लोजर ऑफ दी SLV वॉल्व। अब SLV वॉल्व क्लोज हुए ताकि ये ब्लड वापस एनरश ना करे, तो अब एकदम से ब्लड आना बंद हो गया, तो उसकी वजह से जो प्रेशर ड्रॉप हो रहा है वहाँ पर, दैट इज़ द रीज़न ऑफ दिस ड्रॉप। वेंट्रिकुलर प्रेशर चेंज पे आते हैं तो उसका ग्राफ बना लें पहले। अब वेंट्रिकुलर प्रेशर चेंज में बात करेंगे तो सबसे पहले हम इसको सेगमेंट्स में डिवाइड कर लेते हैं, इवेंट के हिसाब से सेगमेंट्स में डिवाइड कर लेते हैं। तो ये हो गया A B C D, C और D के बीच में पूरा इजेक्शन फेज ले लिया हमने, फिर E F G और G के बाद अगेन फिर A से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, एक साइकिल कंप्लीट हो रही है यहाँ। तो A से B सेगमेंट में थोड़ा सा प्रेशर बढ़ रहा है, इसका रीज़न क्या है? एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, एट्रियल सिस्टोल हो रहा है, उस वजह से सडनली थोड़ा सा ब्लड आएगा वेंट्रिकल में, जिसकी वजह से थोड़ा सा प्रेशर बढ़ जाएगा वेंट्रिकल का। ठीक, अब उसके बाद आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन है, वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करे, जिसकी वजह से सडनली वॉल्यूम बढ़ना, प्रेशर बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सडन इंक्रीज इन दी प्रेशर अकर्स इन दिस फेज। अब उसके बाद इजेक्ट हो रहा है और कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से प्रेशर और बढ़ रहा है, 120 तक जाएगा। उसके बाद रिलैक्स होना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ से सारे इवेंट्स में रिलैक्स होंगे, प्रोटोडायस्टोल, आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन, फिर फिलिंग, इन सब में रिलैक्स होना स्टार्ट हो रहा है हार्ट, तो प्रेशर उसका धीरे धीरे वापस कम होता चला जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर आके एक नॉर्मल प्रेशर पे वो आ जाएगा हार्ट। ठीक है, उसके बाद फिर से कॉन्ट्रैक्शन होगा, फिर से स्टार्ट होगा धीरे से प्रेशर इंक्रीज होना, फिर कॉन्ट्रैक्शन में बढ़ता है प्रेशर। सो बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट जब तक हो रहा है तब तक बढ़ रहा है, और उसके बाद जब हार्ट रिलैक्स हो रहा है तो वापस से उसका प्रेशर कम हो रहा है। तो टोटल प्रेशर चेंजेस हमने ओवरऑल देख लिए हैं हार्ट के। अब यहाँ पर ये जो हमने एट्रियल प्रेशर चेंज पढ़ा था ना, एट्रियल प्रेशर चेंज में मैं एक बात बता देना चाहती हूँ, जो हमारा राइट एट्रिया होता है उसमें प्रेशर बढ़ के कितना हो जाता है, 4 to 6 mmHg होता है, और जो लेफ़्ट एट्रिया होता है उसमें 7 to 8 mmHg तक प्रेशर बढ़ता है। ठीक है, ये एक फैक्ट है याद रखने के लिए। तो लेफ़्ट साइड का लेफ़्ट एट्रिया जो है उसमें हमेशा थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा एज़ कम्पेयर टू राइट एट्रिया प्रेशर का। ठीक, अब हम आ जाते हैं प्रेशर चेंज हो गया, अब वॉल्यूम चेंजेस पे आ जाते हैं। तो वेंट्रिकुलर की वॉल्यूम चेंज हमको देखनी होती है बेसिकली। तो ये एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम हो गई और यहाँ एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम हो गई। ठीक है, सिस्टोल के एंड में ऑफ कोर्स वॉल्यूम कम होगी डायस्टोल के कंपैरिजन में। अब देखो यहाँ अभी ये हमने वॉल्यूम पढ़ेंगे अभी यहाँ पर हम, और अभी हम इससे पहले क्या पढ़ रहे थे, प्रेशर्स पढ़ रहे थे। तो देखो पहले हम इसका ग्राफ बना लेते हैं, वॉल्यूम का ग्राफ बना लेते हैं पहले। तो ये हो गया। हाँ, अब हम इनको वही सेम तरीके से सेगमेंट्स में डिवाइड करेंगे, A B C D E F G और वापस से A। ठीक है, अब A से B में देखो रिलैक्सेशन, नॉर्मली फिलिंग हो रही है, अब फिलिंग हो रही है तो उसमें क्या होगा, वॉल्यूम बढ़ेगा। ठीक है, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन है, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में मैंने बताया था वॉल्यूम सेम रहती है और प्रेशर बढ़ता है, तो वॉल्यूम ऑलमोस्ट इसमें सेम रहेगी। अब उसके बाद इजेक्शन फेज हो रहा है, अब जब उसमें से ब्लड निकल रहा है वेंट्रिकल में से, इजेक्ट आउट हो रहा है, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इन इजेक्शन फेज में वॉल्यूम क्या होती है, ओवरऑल कम होती है। उसके बाद हम आ जाते हैं वो प्रोटोडायस्टोल पे और आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन पे। तो इन दोनों में ऑलमोस्ट सिमिलर रहती है, ऑलमोस्ट सेम रहती है, ज़्यादा डिफरेंस वॉल्यूम में नहीं आता क्योंकि चेम्बर क्या रहता है, क्लोज्ड। उसके बाद वॉल्व ओपन हुआ और फिलिंग स्टार्ट हुई। ठीक है, अब जब वॉल्व ओपन होगा और फिलिंग स्टार्ट होगी तो वॉल्यूम क्या होगी, बढ़ेगी। अब रैपिड फिलिंग में वॉल्यूम ज़्यादा बढ़ेगी, स्लो फिलिंग में कम बढ़ेगी, और वापस उसमें 10% फिर से वॉल्यूम बढ़ेगी पहले की तरह, A से B वाला सेगमेंट फिर से आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से वॉल्यूम का चेंज होता है। प्रेशर चेंज से जस्ट ऑपोजिट रहेगा, क्योंकि जब प्रेशर बढ़ रहा है तब इजेक्ट आउट हो रहा है ब्लड और वॉल्यूम क्या हो रही है, कम हो रही है। फिर जब वहाँ पर रिलैक्स हो रहा है, फिलिंग स्टार्ट हो रही है, तो वॉल्यूम इसकी बढ़ रही है। ठीक है, तो ये ओवरऑल हमने पढ़ लिए वॉल्यूम और प्रेशर के चेंजेस। अब आ जाते हैं हम हार्ट साउंड पे। सो लेट्स स्टार्ट विद हार्ट साउंड। हार्ट साउंड क्या होता है, ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल जो कुछ साउंड्स हमको सुनने मिलते हैं, जो नोट होते हैं, उन साउंड्स को हम क्या बोलते हैं, हार्ट साउंड बोलते हैं। 4 टाइप के होते हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड। मैं बता देना चाहती हूँ, फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड हमें स्टेथोस्कोप से सुनाई देता है। थर्ड और फोर्थ इतने स्लो होते हैं, इतने लो पिच्ड होते हैं कि वो फोनोकार्डियोग्राम नाम के इंस्ट्रूमेंट से ही सुन पाते हैं हम।
ठीक है, तो याद रखना फर्स्ट सेकंड स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं और थर्ड फोर्थ नहीं सुन सकते। अब आते हैं हम सबसे पहले फर्स्ट हार्ट साउंड पे। तो फर्स्ट हार्ट साउंड हम कौन से फेज में सुनते हैं? आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज में सुनाई देता है फर्स्ट हार्ट साउंड। तो हमें इसमें कैरेक्टर कहाँ सुनाई देता है? ड्यूरेशन, कॉज और ईसीजी, ये 5 पॉइंट्स में ही चीज़ें याद करनी है और कुछ भी नहीं जानना। फर्स्ट हार्ट साउंड का कैरेक्टर क्या है? लॉन्ग, सॉफ्ट एंड लो पिच्ड, थोड़ा लंबा साउंड होता है ये, लॉन्ग, सॉफ्ट, लो पिच्ड। अभी कहाँ सबसे अच्छा सुनाई देता है? पूरे पेरिकार्डियम में सुनाई देता है, लेकिन बेस्ट कहाँ सुनाई देता है वो जानना है हमको, ठीक है। तो बेस्ट कहाँ पर सुनाई देता है फर्स्ट हार्ट साउंड? लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, जो लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस होती है वहाँ पर ये बेस्ट सुनाई देता है। इस एरिया को हम माइट्रल एरिया भी बोलते हैं। माइट्रल इज़ यूज्ड फॉर हार्ट, तो इस एरिया को हम माइट्रल एरिया भी बोलते हैं, ठीक है। नियर दी लेफ्ट निपल, इसका ड्यूरेशन कितना होता है? 0.10 से 0.17 सेकेंड्स का होता है। एवरेज कितना होगा? 0.14 सेकेंड का। अब इसका रीज़न क्या होता है, कॉज क्या होता है? तो 2 रीज़न होंगे। पहला क्लोजर ऑफ एवीवी वॉल्व, ठीक है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, और दूसरा टर्बुलेंस ऑफ ब्लड, ब्लड में जो ब्लड की खनक जो है, ब्लड की जो आवाज़ है उस वजह से, ठीक है। अब ईसीजी में कहाँ सुनाई देता है? इट कोइंसाइड्स विद द आर वेव, ये हो गया जैसे हमारा ईसीजी। अब इसमें ये जो आर वेव प्रोड्यूस हो रही है उसको कोइंसाइड करता है ये फर्स्ट हार्ट साउंड, ठीक है। अब इसमें एक टर्म आएगी, क्लिनिकल टर्म, माइट्रल इनकॉम्पिटेंस। माइट्रल इनकॉम्पिटेंस क्या होता है? जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोज होता है जिसकी वजह से फर्स्ट हार्ट साउंड आता है, अगर वो पूरी तरह से क्लोज ना हो पाए तो एक ब्लर्ड सा साउंड सुनाई देता है। इसको क्या बोलते हैं? माइट्रल इनकॉम्पिटेंस। और ये क्या बताता है? कार्डियक फेलियर का साइन बताता है ये साउंड, ठीक है। अब आते हैं हम सेकेंड हार्ट साउंड पे। तो ये कहाँ पर सुनाई देता है? प्रोटोडायस्टोल में सुनाई देता है सेकेंड हार्ट साउंड, याद करो, ठीक है। इसका कैरेक्टर कैसा होता है? ये होता है शॉर्ट, शार्प एंड हाई पिच्ड। छोटा सा साउंड होता है लेकिन बहुत हाई पिच्ड साउंड होता है। वो लॉन्ग था लेकिन सॉफ्ट था, लो पिच्ड था। अभी कहाँ सुनाई देता है? पूरे पेरिकार्डियम में सुनाई देता है, लेकिन बेस्ट कहाँ सुनाई देता है? लेफ्ट सेकेंड एंड थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, सेकेंड और थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस के वहाँ पर ये सुनाई देता है। अब इस एरिया को क्या बोलते हैं हम? पल्मोनरी एरिया। पल्मोनरी एरिया भी बोलते हैं इसको, उसको क्या बोलते थे? माइट्रल एरिया, इधर बोलते हैं हम इसको पल्मोनरी एरिया, ठीक है। इसका ड्यूरेशन कितना है? 0.1 से 0.12 सेकेंड्स का, ठीक है। 0.1 से 0.12 सेकेंड, एवरेज हो गया 0.11 सेकेंड का। अब इसका कॉज क्या है, रीज़न क्या है? तो पहला रीज़न हो गया इसमें क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व, और दूसरा टर्बुलेंस ऑफ द ब्लड, ठीक है। अब ये ईसीजी में कहाँ सुनाई देता है? इट कोइंसाइड्स विद द टी वेव। ईसीजी में ये कहाँ पर कोइंसाइड करता है? टी वेव के पास। फर्स्ट हार्ट साउंड को लब साउंड भी बोलते हैं, सेकंड हार्ट साउंड को हम डब साउंड भी बोलते हैं, ठीक है। और यही 2 स्टेथोस्कोप से नॉर्मली हम सुनते हैं, यही वो 2 साउंड होते हैं जो, ठीक है, बीप आती है वो इन्हीं 2 साउंड्स की वजह से सुनाई देती है हमको स्टेथोस्कोप में। अब थर्ड हार्ट साउंड पे आते हैं और फोर्थ हार्ट साउंड पे आते हैं। तो ये सिर्फ फोनोकार्डियोग्राम से सुनाई देते हैं, ये स्टेथोस्कोप से नहीं सुनाई देते नॉर्मली। तो थर्ड हार्ट साउंड की बात करेंगे हम सबसे पहले। तो इसका कैरेक्टर क्या है? दिस इज़ वीक एंड लो पिच्ड, बहुत वीक साउंड होता है, बहुत लो पिच्ड होता है, नॉर्मली हम नहीं सुन सकते इसको। इसका ड्यूरेशन होता है 0.07, देखो कितना कम है इन दोनों के कंपैरिजन में, ठीक है, 0.07 सेकेंड होता है। अब इसका रीज़न क्या है, कॉज क्या है, क्यों होता है ये? तो सडन रश ऑफ द ब्लड, याद करो, रैपिड फिलिंग के दौरान वेंट्रिकल में जो सडनली रश होता है ब्लड का, उसकी वजह से क्रिएट होने वाला साउंड कौन सा होता है? थर्ड हार्ट साउंड होता है, ठीक है। रैपिड फिलिंग के दौरान ये सुनाई देता है। अब ये ईसीजी में हमको कहाँ पर मिलता है देखने के लिए, कहाँ पर रीडिंग आती है इसकी? सो इट कम्स इन बिटवीन द टी एंड द पी वेव, ठीक है। पी वेव मतलब सेकंड पी वेव और पिछले वाली वेव की टी वेव, इन दोनों के बीच में सुनाई देता है, मतलब 2 कार्डिक साइकिल्स के बीच में सुनाई देता है ये हार्ट साउंड। अब आ जाते हैं हम फोर्थ हार्ट साउंड पे। तो फोर्थ हार्ट साउंड का कैरेक्टर कैसा हो गया? इट इज़ वेरी वेरी लो पिच्ड, ठीक है, मतलब बहुत ही ज़्यादा लो पिच्ड होता है ये साउंड। इसका ड्यूरेशन होता है मात्र 0.02 से 0.04 सेकेंड का, नाम मात्र का साउंड ड्यूरेशन है इसका। और इसका कॉज क्या होता है? एट्रियल सिस्टोल। जब एट्रियल सिस्टोल होता है तो वो जो थोड़ा सा ब्लड बचा हुआ वेंट्रिकल में रश करता है, उसकी वजह से जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है, दैट इज़ फोर्थ हार्ट साउंड। इसको हम एट्रियल साउंड भी इसीलिए बोलते हैं क्योंकि ये एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है, बाकी सारे वेंट्रिकुलर इवेंट्स की वजह से होते हैं, ठीक है। टर्बुलेंस ऑफ ब्लड भी इसका रीज़न
होगा उसके साथ। अब ईसीजी की बात करें तो ये ईसीजी में जस्ट बिफोर दी पी वेव, नेक्स्ट वेव के जस्ट स्टार्ट होने से पहले, ठीक है, जस्ट नेक्स्ट वेव के स्टार्ट होने से पहले ये साउंड क्रिएट होता है, क्योंकि ये क्या होता है, कार्डियक साउंड का, कार्डियक साइकिल के लास्ट वाला होता है। ठीक, अब फर्स्ट सेकंड में आपको ये सारी चीज़ें याद करनी है, तो ये ओवरऑल हार्ट साउंड में आपको इतना ही पढ़ना है। चलो अब एक छोटी सी क्लिनिकल एंड में हम बात कर लेते हैं। तो ट्रिपल हार्ट साउंड, ट्रिपल हार्ट साउंड एक क्लिनिकल टर्मिनोलॉजी है जो आपको पता होनी चाहिए। तो ट्रिपल हार्ट साउंड क्या होता है, नॉर्मली स्टेथोस्कोप में हमको फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देते हैं, उसके अलावा कोई भी एक साउंड और अगर हमें सुनाई दे, मे बी थर्ड साउंड और फोर्थ साउंड, कोई भी एक साउंड अगर हमको साथ में सुनाई देने लग जाए तो 3 साउंड सुनाई देंगे ऑल इन ऑल हमको 2 की जगह, इससे हम बोलते हैं ट्रिपल हार्ट साउंड बोलते हैं। ठीक, तो ट्रिपल हार्ट साउंड मतलब थर्ड भी हो सकता है और फोर्थ भी हो सकता है। अगर हमको ये सडन रश ऑफ ब्लड रैपिड फिलिंग का सुनाई देने लगे तो वो थर्ड हो जाएगा, और फोर्थ अगर हमारा एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन अगर बहुत ऑडिबल हो जाए, वो वाला अगर सुनाई देने लगे तो फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई देना स्टार्ट हो जाता है साथ में। तो कोई भी हो, इसको हम ट्रिपल हार्ट साउंड बोलते हैं। ठीक है, तो अब हम इसको गैलोप साउंड भी बोलते हैं। व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ गैलोप, जो घोड़ा होता है, घोड़े की टप टप जो आवाज़ होती है ना, उसके जैसी एक आवाज़ हमें साथ में सुनाई देती है, दैट इज़ वाई इट इज़ नोन एज गैलोप साउंड। ट्रिपल हार्ट साउंड को गैलोप साउंड भी बोलते हैं, ये टर्म आ सकती है एग्जाम में। अब ये 2 टाइप के होते हैं, एक होता है प्रोटो डायस्टोलिक ट्रिपल हार्ट साउंड और दूसरा होता है प्री सिस्टोलिक ट्रिपल हार्ट साउंड। प्रोटो मतलब आफ्टर एंड प्री मतलब बिफोर। तो आफ्टर डायस्टोल इज प्रोटो डायस्टोलिक, ये थर्ड हार्ट साउंड अगर ऑडिबल हो जाए तो प्रोटो डायस्टोलिक होता है। और प्री सिस्टोलिक कब होगा, जब हमको फोर्थ हार्ट साउंड साथ में सुनाई देने लगे तो हो जाएगा प्री सिस्टोलिक। अब देखो ये पी वेव से पहले मतलब नेक्स्ट सिस्टोल नेक्स्ट एट्रियल सिस्टोल से जस्ट पहले सुनाई दे रहा है, इसीलिए इसको क्या बोल रहे हैं हम, प्री सिस्टोलिक हार्ट साउंड, प्री सिस्टोलिक ट्रिपल हार्ट साउंड। अब इसी तरीके से प्रोटो डायस्टोलिक, ये टी और पी के बीच में सुनाई देता है। तो टी क्या है, डायस्टोल है, ठीक है। तो जब डायस्टोल चल रहा है उसके जस्ट बाद वाला हार्ट साउंड अगर हमको सुनाई दे रहा है तो हम उसको क्या बोलेंगे, प्रोटो डायस्टोलिक ट्रिपल हार्ट साउंड, दैट इज थर्ड साउंड ऑडिबल जब हो जाता है तब। ठीक है, क्लिनिकल हो गया हार्ट साउंड का। थैंक यू।